another Sunday Random Madness with me, Harika, and this is the part 2 edition. Why am I talking so formally? This is the part 2 of the question answer session. If you think that I'm not answering your questions, that is only because those questions are being asked several times before and I have answered them. So aap log jaiye, wo video kholiye, usko dekhiye, aapke answers wahan pe hain. Starting with the first question, first one is by Gayatri Sarode. She asks me 5 questions. I'm gonna answer the 2 new ones. Sorry for the interruption, this feels better. Thoda garmi ho raha hai na, thoda. Haan, toh Gayatri kahan the hum? Okay, my moon sign is Aquarius. My sun sign is Taurus. And the second question that I would like to answer is, have you watched any Marathi movies? Oh yes, I have watched couple of Marathi movies and I just want to say that Marathi film industry is one of the best and I guess underrated industry among many industries in India itself. Jab hum log degree mein the, while I was studying journalism, so I had watched Pinzra. Uske baad I have watched Natrang and I again love that movie. And then maine Poster Boys dekhi hai Marathi mein. Aur bhi dekhi hai maine. I'm not able to recollect it, but I have watched. Second, it's not a question, it's kind of dare, which says fake call your best friend that you're gonna get married tomorrow in a court and you haven't said anyone. So Dhara, yahan pe the problem is I have set of best friends. So first is Seema, she's not my best friend, she's more than a best friend and a sister to me. And the thing is, main unko abhi se leke raat ke 12 baje tak call karte rahungi na, she will not answer my call. She's that best friend. Swapna abhi wo just aake gayi hai. Rashida, she's my school bestie. Again, I think she's gonna be busy with her work and all that. I will try calling Pooja for you guys. I am reading this question right now and doing this right in front of you. Kuch bhi planned, plotted nahi hai. And jo bhi hai, she's not gonna fall for it. I have called her. If you can listen to the ring. She's in the office right now. Or maybe not. I don't know. It's a day off for her. Pooja. Bola. Sun, ek bahut urgent baat hai. Matlab, secret hai, important hai, sab kuch hai. Achha. Main kal, kal nahi, kal to Sunday hai. Parso court marriage kar rahi hu. नहीं रे पूजा, तू हंस रही है वीडियो में, तुझे पता है मैं ये सब नहीं बोलूंगी कभी. माय पर्सनल लाइफ इज वेरी पर्सनल टू मी. तू आएगी साइन करने? मैं आ जाऊंगी तो बोलना थाने आऊंगी. थाने कोर्ट में नहीं है पूजा, बांद्रा कोर्ट में है. ओके, कितने बजे? मंडे तेरा ऑफिस होगा ना? मैं छुट्टी ले लो. सही है, छुट्टी ले ले. ठीक है, तू 12 बजे या 2 बजे का मुहूर्त है. मुहूर्त मतलब वो हंस मत, वो जो लॉयर है जो शादी करवाएगा वो 2 बजे आएगा, तो अपन नहीं 12 बजे मिलते हैं. और किसी को बता मैं वीडियो के लिए नहीं है पूजा. पूजा सीरियस है, मेरा एज नहीं, नहीं तुम सबका शादी. नहीं नहीं, अभी मैं बोल फोन करते कि ना फिर बैठ करते बता. हाँ, दो जन हो जाएगा ना साइन. नहीं रे, कोई नहीं है, सबसे पहले तुझे बताया. अरे तो दूल्हा तो पूछ कौन है. कौन है? तो जानती नहीं है उसको, मतलब तो जानती है पर तो नहीं जानती. कौन है? चलो वो भी सरप्राइज है. बताना. हेलो. ठीक है, लेकिन सरप्राइज है तुझे, यू विल लाइक हिम. अच्छा, अच्छा बंदा है, अच्छा बंदा है. ये भी मैसेज में बता देना, ठीक है? Okay, poo. Thanks. I know I can always count on you. अब बताइए. ते जमी ली दू? जमी ली दू. I'm waiting for your message now. करुँछु. रुक, 2-3 witness और जमा करके फिर मैं तुझे final message करती हूँ. Group बनाती हूँ WhatsApp पे with all the witnesses and the bride and the groom. कुछ लाना है, वरमाला या कुछ भी? नहीं, वो सब ये दूल्हे वाले कर लेंगे. अब वो दोनों को यूएस में क्या टेंशन देने का? अच्छा, करके फिर बताइए. वो भी सही है. सीधा इंस्टाग्राम पे, नाइस. फेसबुक पे स्टेटस चेंज टू मैरिड. ओके,
चल देन सी यू मंडे 12 बजे. हाँ मैं कुछ नहीं बोली. हाँ हाँ तू मैं 12 बजे मर्सु अपडे. यस मैं डाकूट. मैं डाकूट मशा दिकर सु. चल फिर बहुत तैयारी है अभी. तैयारी बाकी है. कुछ लेना रहेगा तो पता मैं आती हूँ साथ में. अभी तो कुछ नहीं है बताती हूँ मैं तुझे. बाय पू. हंस रही है मैं ऐसे. आई टोल्ड यू दीज गाइज आर नॉट गोइंग टू फॉल फॉर इट. उसको पता है ये वीडियो के लिए. फालतू में बिल बढ़ाया तुम लोग ने. शी इज नॉट गोइंग टू बिलीव इट. आई एम टेलिंग यू. चलो मूविंग ऑन विद नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच इज आस्क्ड बाय 24K इशू फीट मोनिका एंड शिकिन. इतना छोटा नाम. सो योर क्वेश्चन इज डिड यू हैड एनी क्रश इन स्कूल टाइम. यस एंड इट वॉज अ वेरी इंटरेस्टिंग एंड इम्पॉर्टेंट क्रश. व्हेन आई वॉज इन माई सेकेंड स्टैंडर्ड आई हैड दिस ह्यूज क्रश ऑन माई कंप्यूटर सर. ही वाज सो हैंडसम टॉल. आई डोंट नो अबाउट मस्कुलर. कभी ऐसा बिना शर्ट के देखा नहीं बट ओ गॉड ही वॉज सो हॉट. एंड ऑल्सो वी डिड दैट टाइटेनिक का पोज वंस एंड उसके बाद तो आई वॉज लाइक क्या यार इशू. ऐसा पुराना प्यार जगा दिया. नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाय मुस्कान शर्मा. शी आस्क्ड मी विच कैरेक्टर डू आई लाइक प्लेइंग मोस्ट. माता जी यस बिकॉज आई थिंक आई एम प्रो एट इट नाउ. आई जस्ट वेयर द माता जी वाला कपड़ा पुट बिंदी एंड ऑल एंड आई एम जस्ट लाइक इन द कैरेक्टर. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज बाय मेघना. आई विल आंसर द थर्ड वन फॉर यू. हाउ मेनी लैंग्वेजेस यू नो. सो आई नो हिंदी. आई नो इंग्लिश. आई नो मराठी. आई नो गुजराती. बहुत बोले निहारिका. बस इतना ही समझ में आता है. इतने से मेरा काम चल जाता है पूरा. एंड फ्लुएंटली तो फिर भैया सिर्फ दो. अलेफिया सूरत वाला आस्क्ड मी व्हाट्स माय एम इन लाइफ. व्हाट्स माय हॉबी. इफ आई गेट अ प्रपोजल फ्रॉम टेलीविजन इंडस्ट्री विल आई एक्सेप्ट इट और कंटिन्यू विद माय यूट्यूब. आई डू लव रीडिंग बुक्स बट दैट कम्प्लीटली डिपेंड्स ऑन माई मूड. मतलब अगर मूड में आ गया सो आई एम जस्ट गोना ईट बुक्स लाइक 3-4 इन अ रो. आई लव लिसनिंग म्यूजिक. आई लव ड्राइविंग. आई लव ईटिंग स्लीपिंग इफ दीज आर हॉबीज. एंड इफ नेटफ्लिक्स इज अ हॉबी देन आई लाइक नेटफ्लिक्सिंग ऑल्सो. और क्या था यार. इफ आई गेट अ प्रपोजल फ्रॉम टेलीविजन. टेलीविजन में तो भैया दे शो अ लॉट ऑफ क्रैप व्हिच आई एम नॉट इंटरेस्टेड इनटू. बट इफ द कंटेंट इज रियली गुड आई विल लव टू वर्क. नेक्स्ट इज अ रैपिड फायर बाय शिफा खान. चॉकलेट और आइसक्रीम. चॉकलेट टॉप्स और जीन्स. बोथ. मतलब जीन्स के बिना टॉप और टॉप के बिना जीन्स. एंड इंस्टाग्राम और फेसबुक. इंस्टाग्राम एंड देन फेसबुक. लास्ट इज हैप्पी लाइफ और थ्रिलिंग लाइफ. हैप्पी चाहिए भैया. थ्रिलिंग बहुत कर लिया. बहुत थ्रिल झेल लिया है लाइफ में. अब हैप्पी चाहिए बस. नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाय दिति लव्स मिराकुलस लेडीबग एंड अ कैट नॉयर. सो शी आस्क्स मी हाउ मेनी बॉयज हैव प्रपोज्ड मी. अ फ्यू. नॉट मेनी. लाइक लिटरली अ फ्यू. ऐसे गिन के 4-5. नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाय नूर 276 इन्फो. शी आस्क्ड मी हाउ डिड यू फील व्हेन योर बर्थडे वर अप्रोचिंग एंड व्हाट डिड यू आस्क योर पेरेंट्स टू गिव यू ऑन योर बर्थडे. बिलेटेड हैप्पी बर्थडे नूर. नीदर आई वाज दिस कॉलेज स्टूडेंट हु यूज्ड टू स्कोर 80 एंड 90 नॉर आई वाज दिस यू नो पुअर इन स्टडी. सो आई वाज एन एवरेज. मतलब पढ़ाई करना है मुझे पता था बट आई वाज लाइक नॉट इनटू इट. आई वाज नॉट बिहाइंड मार्क्स और टू चेज 80 और टू चेज 90. आई वाज लाइक हाँ ठीक है पढ़ लेंगे हो जाएगा. लाइक ऑल ऑफ यू आई स्टार्टेड स्टडिंग जस्ट 1 month बिफोर माय बोर्ड एग्जाम्स. ठीक ठाक ही था. ऐसे बोर्ड्स आए और ऐसे ही चले गए. मतलब कुछ ज्यादा एक्साइटमेंट मुझे फील नहीं हुआ. क्या था. व्हाट डिड यू आस्क योर पेरेंट्स टू गिव यू योर बर्थडे. डजंट मैटर. दे विल नॉट गिव इट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाय अदिति आदि. शी आस्क्ड मी इतना टैलेंट कहाँ से लाते हो भाई. व्हाई डोंट यू ट्राई स्टैंड अप. धन्यवाद. शुक्रिया अदिति. तो टैलेंट कहाँ से लाते हो. तो भैया वो है अंदर. एंड व्हाई डोंट आई ट्राई स्टैंड अप बिकॉज ऑनेस्टली आई डोंट नो इफ आई कैन डू इट और नॉट. तो वो तो ट्राई करने पे ही पता चलेगा. सो इट्स एब्सोल्युटली हार्मलेस टू गो एंड ट्राई इट वंस. तो ठीक है एक बार करके देखेंगे. बट इट्स नॉट माई चॉइस टू बिकम अ स्टैंड अप कॉमेडियन.